بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم پڑھیں گے کتاب العربیہ تبینہ یدیق، پی ڈی ایف کے اوپر ہے پیج نمبر 80۔ تہمینہ صاحبہ، آپ یہ پورا سر آپ کی آواز بہت زیادہ سلو آ رہی ہے۔ سلو آ رہی ہے، اچھا چل میں انٹری چینج کرتا ہوں۔ جب تک تہمینہ صاحبہ آپ یہ لب مکالمہ ان کو سمجھائیں پورا، شروع سے لے کے آپ تک یہ پیج شروع کریں۔ ہلو، ایک سیکنڈ تیمینہ صاحبہ، آپ ان کو یہ سمجھائیں مکالمہ۔ سر آپ کی آواز صحیح نہیں آ رہی مجھے۔ ٹھہر میں ہینڈ فری چینج کرتا ہوں۔ السلام علیکم، آواز آ رہی ہے؟ جی جی اب صحیح ہو گئی۔ جی وہ ہینڈ فری کا مسئلہ تھا۔ ٹھیک ہے تیمینہ صاحبہ، یہ پورا جو ہے سبق آپ ان کو سمجھائیں، پھر آنیہ صاحبہ پڑھیں گی۔ جی یہ الحوار الثانی۔ جی اچھا، الحوار الثانی دوسرا مکالمہ۔ انظر دیکھو وسطی میں اور سنو وعائق اور دہراؤ۔ مستاجر: السلام علیکم۔ مہاجر: وعلیکم السلام۔ مستاجر: اریدو، میں لینا چاہتا ہوں شرکت فلائٹ من فضلکا، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ المہاجر: لدینا شرکت جمیلہ، ہمارے پاس خوبصورت فلائٹ ہے۔ مستاجر: کم غرفتن فی شقہ، کتنے کمرے ہیں فلائٹ میں؟ مؤجر: فی شقتی، فلائٹ میں 500 غرفن، 5 کمرے ہیں۔ مستاجر: فی ای دور شقہ، کون سے فلائٹ کون سے منزل میں ہیں؟ مؤجر: الشقتو فی دور الخام، فلائٹ کے 5 کمرے میں ہیں۔ مستاجر: اریدو مشاہدت شقہ، میں فلائٹ سے وہ مشاہدہ کرنا چاہتا ہوں۔ مؤجر: تفضل، آؤ، ادخل، داخل ہو جاؤ، حاضہ باب الشقت، یہ فلائٹ کا دروازہ ہے۔ مستاجر: حاضہ شقت و جمیلہ، یہ فلائٹ بہت خوبصورت ہے۔ ٹھیک ہے، مستاجر اور مؤجر کا کیا مطلب ہے؟ ایک لینے والا اور ایک دینے والا۔ ٹھیک ہے، آنیہ صاحب آپ اس مکالمے کو پڑھیں۔ آپ المؤجر: السلام علیکم۔ المؤجر: وعلیکم السلام۔ اريد شقة من فضلي، میں لینا چاہتا ہوں اپارٹمنٹ من فضلی کا، آپ کی مہربانی سے۔ اچھا، لدينا شقة جميلة، ہمارے پاس خوبصورت فلیٹ ہے۔ جی یہ خوبصورت اپارٹمنٹ ہے، اپارٹمنٹ ہے، کم غرفت فل شقتی، اور اس میں کتنے کمرے ہیں؟ ٹھیک ہے، فی شقت الخمس غرف غرافن، غرافن پانچ غرافن، فلیٹ میں 5 کمرے ہیں۔ جی اپارٹمنٹ میں 5 کمرے ہیں۔ ٹھیک ہے، فی ای دور الشقت، اور یہ کتنے فلور پہ ہے؟ جی کون سی منزل پر ہے؟ کون سی منزل پہ ہے؟ اشقت فی دور الخامس، یہ پانچویں منزل پہ ہے۔ اريد مشاہدۃ الشقت، اور میں اس کا مشاہدہ کرنا چاہتا ہوں، میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، تفضل، ادخل، آؤ، داخل ہو، حاضر باب الشقتی، یہ اپارٹمنٹ کا دروازہ ہے۔ حاضر ہی شقت الجمیلہ، اپارٹمنٹ بہت خوبصورت ہے۔ ٹھیک ہے، تفضل ادخل پلیز کم ان۔ ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں، اگلا صفحہ پڑھیں آنیہ صاحبہ۔ المفتراتو اللہ رضا، انظر دیکھو، واستمع سنو، اور واحد دراؤ، دور اپارٹمنٹ غلط، جمیل وہی منزل اوپر، سوری فلور، جمیلت خوبصورت، جمیلہ اس کو پڑھیں۔ جی اس کو پڑھیں، جمیلہ، جمیلہ خوبصورت۔ اچھا، غرفتی کمرے، غرفن کمرے، ٹھیک ہے، غرفن کمرے،
तफजिल आओ। प्लीज, तफदिल का मतलब है प्लीज प्लीज या आओ या प्लीज जी। का मुशाहिदा था देखना उरीदू चाहता मैं मैं चाहता हूँ, लेना उरीदू मैं चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ अदौरिल खामिस 5 फ्लोर मतलब 5 मंजिल पांचवी मंजिल। 5वीं मंजिल यदखुल दाखिल होना बाब दाखिल हो रहा है। मैं दाखिल हो रहा है बाब दरवाजा जी आगे ठीक है। आगे सिल बैनल कलिमात व सूरत मुनासिबात ये मुनासिब तस्वीर को तस्वीर को इंसान को खुश ना कि तू तो प्रसाद मिलाओ। और ये तो जो है तो ये सर नीचे वाले के साथ मिलेगा और फिर ऊपर वाले के साथ दरमियान उरीदो दरमियान जी, जो जी लफ्ज़ उरीद है इसको हम दूसरी तस्वीर के साथ जोड़ देंगे और जो गुरफ है उसको हम पहली तस्वीर के साथ जोड़ देंगे। फर्स्ट पहली तस्वीर के साथ आगे दौड़ को इस तीसरी तस्वीर के साथ जोड़ दौर देंगे। को सर तीसरी तो तीसरी तस्वीर के साथ अगला कॉलम और अलम तफजिल ये नीचे वाले के साथ आएगा जहाँ पे ये मेल खड़े हैं इसके साथ मिलेगा। ठीक है। जमील ऊपरे ऊपर वाले के साथ जाएगा और मुशायदा नीचे वाले के साथ सही है। जी। अगला सफा तमीना साहब आप इनको समझाएं। अच्छा अल-ग़ुरारिशानी तीसरा मुकालमा उन देखो वसमे और सुनो वाइद और दोहराओ। मुश्तरी मुश्तरी मतलब खरीदने वाला और बाय मतलब बेचने वाला। मुश्तरी अस्सलाम वालेकुम बाय वालेकुम अस्सलाम अय खिदमा क्या खिदमत है क्या ठीक है, खिदमत मैं कर आपकी सकता कैसे हूँ खिदमत कर सकता हूँ, जी। क्या खिदमत कर मुश्तरी सकता हूँ आपकी उरीदु मैं। बाज क्या खिदमत कर सकता हूँ मुश्तरी उरीदु मैं लेना चाहता हूँ बाज असासी बाज सामान बाय माजा तुरीदु क्या लेना चाहते हो आप गौर फते नौ में सोने के कमरे के लिए। मुश्तरी उरीदु मैं लेना चाहता हूँ शरीरन चारपाई व सितारतन और पर्दा बाय व माजा तुरीदु और क्या लेना चाहते हैं आप गौर फते जुलूसी बैठने के कमरे के लिए। मुश्तरी उरीदु मैं लेना चाहता हूँ अरीकतन सोफा व सज्जादतन और कालीन बाय व माजा तुरीदु और क्या लेना चाहते हैं आप दिल मतबाखी किचन के लिए। मुश्तरी उरीदु मैं लेना चाहता हूँ फोरमन फ्रिज व फोरमन चूल्हा व सलाजन और फ्रिज बाय वमाजा तुरीदु और फुरनन क्या ये लेना चाहते ओवन के लिए हो उन्होंने इस्तेमाल किया, जहाँ पर जी। फुरनन का मतलब है ओवन। ये तस्वीर भी बनी हुई है ओवन की। अच्छा ओवन जी जी ओवन वमाजा तुरीदु लिल हमामे और आप क्या लेना चाहते हैं वॉशरूम के लिए। मुश्तरी उरीदु मैं लेना चाहता हूँ सखानन ग्रीजर और मिरआतन और शीशा बाय हल तुरीदु शैयन आखर आप कुछ और लेना चाहते हैं। मुश्तरी शुक्रन बहुत शुक्रिया उरीदु मुशाहदतल असासी मैं बाज सामान का मुशाहदा करना चाहता हूँ बाय तफजल आओ। कि मैं सामान देखना चाहता हूँ। ठीक है, अब आनिया साहब को कोई मसला है तो पूछ लें, फिर भी इसको पढ़ें। कोई गलती हुई तो आपको ठीक है। अल-हवारु सालिस तीसरा सबक अंदर देखो वाहिद समा सुनो और वाहिद दोहराओ। वस्त्र में अल-मुश्तरी अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम बाहे वालेकुम अस्सलाम आइए खिदमा मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। मुश्तरी उरीदु बाद असासे मैं बाद सामान खरीदना चाहता हूँ ठीक है, मैं बाज़ फर्नीचर कुछ फर्नीचर खरीदना चाहता हूँ।
मैं कुछ फर्नीचर खरीदना चाहता हूँ। आल मश्री हेलो। नहीं, माज जी, आवाज़ आ रही है। माजा तुरीदुल गुरफतिल नौमा। मैं कमरे के लिए माजा मैं तुरीदु क्या सोने लेना के चाहते हैं आप? ले और पति नौ में पहले सोने के कमरे के लिए। आनिया साहब, इस सवाल में जितने भी लफ्ज़ लिखे मैंने इन सबका अलग अलग मतलब बताएं। माजा क्या तुरीदु ठीक है, लेना चाहते हो? तुरीद गुरफत का एक तुम कमरा चाहते हो, कमरे आप चाहते हो, तुरीदू आप चाहते हो। आप चाहते हो गुरफत एक कमरे के लिए अन्ना में सोना बेडरूम के सोना लिए, सोने के कमरे के लिए, बेडरूम के लिए, लिगुरफत नोम, बेडरूम के लिए, सोने वाले कमरे के लिए, स्लीपिंग रूम अच्छा के लिए। बेडरूम के लिए। आप सोने के कमरे के लिए क्या लेना चाहते हो? अल मुश्तरी तरीदु सहीरन व सितारा। जी मैं सहीर बेड और बेडशीट और और सितारा पर्दा। पर्दा पर्दा सितारा और पर्दा लेना चाहता हूँ। वमाजा और क्या तुरीदु लेना चाहते हैं? गुरफतिल आप जसूसी। चाहते हो और आप क्या आप चाहते सिटिंग रूम के हैं? लिए क्या ब्लू मतलब चाहते हो? बैठना। आप सिटिंग रूम के लिए क्या चाहते हो? सिटिंग रूम में एक घर, हर घर कम मकान में एक कमरा ऐसा होता है जहाँ सब घर वाले बैठते हैं, बैठ के गपशप करते हैं, उसको कहते हैं अच्छा गुलफतिल जुलूस, जहाँ सब घर वाले बैठते हैं, जनरल रूम होता है आम इस्तेमाल के लिए, ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला कमरा। क्या लेना चाहिए? अरकातु अरी सजादा कली कत्तन और लेना चाहता हूँ। अरी का सोफा अरकातु सोफा और वह सजादा और कली और कलीन सोफा और कलीन। बाहे वमाजा तुरीदु मतबहू। और आप किचन के लिए क्या खरीदना चाहते हैं? ठीक है। उरीदु फुरनन फुरनन व सलाजा सलाजा फुरनन ओवन। फुरनन व सलाजा में ओवन और फ्रिज फ्रिज ओवन और फ्रिज लेना चाहता हूँ। बाहे और माजा तुरीदु लिल इमाम। और आप बाथरूम के क्या लेना चाहते हैं? अल मुश्तरी उरीदु सखानन सखानन व मिरहातु शीशा सखानन शीशा सखाने नहीं, जो सखानन ग्रीजर व मिरआतन और शीशा गीजर होता है ना पानी गर्म करने के लिए, बाथरूम में लगा होता है या बाथरूम के बाहर लगा होता है, इसको कहते हैं अच्छा सखानन। गीजर जी, पानी गर्म करने वाला। सखानन गीजर जी, गीजर और शीशा मिरा का मतलब है मिरआतु मिरर, शीशा। ठीक है। हल तुरीदु शयन आखारा। जी क्या चाहते हैं? और भी कुछ खरीदना चाहते हैं? इन सब लफ्ज़ों का अलग अलग मतलब बताएं आनिया साहबा। हल क्या तुरीदु चाहते आप चाहते तुरीदु हो, चाहते हो आप चाहते आप हो चाहते हो कुछ आप चाहते हो शयन चीजें शयन चीज़। ठीक है, चीज सही है। चीज आखरा कोई कुछ और, और क्या या आप कोई और चीज़ चाहते जी हो? क्या आप कोई और कुछ और चीज चाहते हैं? अल मुश्तरी शुक्रन बहुत मेहरबानी। शुक्रिया। उरीदु मुशाहिदत शुक्रिया। उरीदु
और मैं मुशाहिदातल असासी फर्नीचर, असासी और मैं कुछ और फर्नीचर देखना चाहता हूँ। उरीदु मुशाहिदतल असासी, मैं फर्नीचर देखना चाहता हूँ, यानी कि जो भी उसने चीज़ें लिखवाई हैं ना उन सब को देखना चाहता है। बाहे तफजल तफजल तुफद्दिल प्लीज, आओ यानी प्लीज, तफजल आओ, ठीक है आओ, सही है। आगे अगला सफ़ा पढ़े आनिया साहब। नाम सोने का कमरा, मतलब बेडरूम, और फतेह जलूस सर, इसको टीवी लाउंज टीवी लाउंज कह सकती हैं, सिटिंग रूम कह सकती हैं, जनरल रूम कह सकती हैं। जनरल रूम, असासा फर्नीचर, सितारा पर्दे, अर्का तो अरीका, अरीका सो अरीका अरीका, सोफा, सज्जादा, कलीन, सरीर, बेड, सखानन, गीजर, फर्न, फर्न, ये ओवन, ओवन, मेरा तो शीशा, और बाहर देने वाला, बेचने वाला दुकान में होता है, और मुश्तरी खरीदने वाला। ठीक है मुश्तरी खरीदने वाला। अगला सवाल। सिलबैनल कलिमात व सूरत अल मुनासिबत, मुनासिब तस्वीर, मुनासिब लफ्ज को तस्वीर के साथ मिला है। ठीक है सितारा, सितारा कहते हैं सर इसको, ये नीचे वाले के साथ आएगा और इसको ऊपर सितारा वाले के किसे साथ, कहते हैं? पहले सखान बताएं सितारा कहते हैं किसे? पर्दों को ठीक है, सितारा को आपने तो ये पर्दों वाली सबसे तस्वीर के साथ नीचे, जोड़ देना है। ठीक है सबसे नीचे आएगा, ठीक है, और सिलाजा सेकंड वाले के साथ, और सखान फर्स्ट वाले, ठीक है आगे। और ये सबसे नीचे वाले के साथ आएगा, ओवन के साथ, और मेरा मेरा कहते हैं ये शीशे को, मोरी का सोफा, ये ठीक सोफे है के साथ आएगा। सही है। अगला सवाल पढ़ें और सवाल का भी मतलब तमीना साहब बताएं। तदरीबी अव्वल, सिल बैन किताब अलासासी, मिलाओ बस सामान, ठीक है। किताब कितना वैसे कहते हैं टुकड़े बस, को, तो यहाँ पे हम इसका असास है, यानी कि जो फर्नीचर का जो पीस है या फर्नीचर के जो हिस्से हैं उनको ये जी फर्नीचर का हिस्सा मतलब करते हैं इसका। किताब बस सामान और मकानी और जगह के दरमियान, अल्लजी वो मौजूद फी ही, जिसको आप पा रहे हो, सिल बैनल कितातिल असासी वल मकान लजी तूजदु फीही, वो कहना ये जो फर्नीचर के चीज़ें अज्जा पड़े हुए हैं, फर्नीचर के पार्ट्स पड़े हुए नीचे, इनको अपनी जगह के साथ जोड़ें जहाँ ये पाए जाते हैं, यानी कि फ़र्ज़ किया शीशा हमाम में पाया जाता है तो हम इस शीशे वाली तस्वीर को हमाम के साथ जोड़ देंगे, जी उसके साथ तो जोड़ यानी कि अपनी अपनी जिस जगह पाए जाते हैं उसके साथ जोड़ना है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है अच्छा गुरफतुल जुलूस, तो जो जो तस्वीर गुरफतुल जुलूस की है वो हमने इसके साथ जोड़ देनी है। तो आनिया साहब बताएं पहली अच्छा तस्वीर में क्या चीज़ है, इसको अरबी में क्या कहते हैं? ठीक है, मेरा कहाँ पाया जाता है? हमाम, तो इस मीरा वाली तस्वीर को हमाम, आपने लफ्ज़ हमाम के साथ जोड़ देना है लाइन लगाकर। अच्छा अगली तस्वीर में पलंग है, इसको क्या कहते हैं अरबी में? सर ये गुरफतेन्नम ठीक है, गलत। पलंग को कुछ हो, सर, बेडरूम नहीं होता सोने, लेकिन ये बेडरूम नहीं है, ये पलंग है, ये बेड है। फिर ये गुरफतेन्नम जुलूस,
غرفة الجلوس پلنگ کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ سرير. سریر. تو جو سریر ہماری تصویر ہے اس کو آپ غرفت النوم کے ساتھ جوڑ دیں گی، غرفت النوم کے ساتھ جوڑ دیں گی، سمجھ آ گئی؟ اب اگلی تصویر میں کیا چیز ہے؟ اوون. اچھا ٹرین اب ادھر اذان شروع ہو رہی ہے، انشاءاللہ کل ہم یہیں سے شروع کریں گے. اور کل کلاس ٹھیک 5:30 بجے شروع ہو جائے گی، کیونکہ کل جمعہ میں فارغ ہو جاؤں گا جلدی، تو انشاءاللہ کل 5:30 بجے کلاس شروع ہو جائے گی. آپ دونوں آن لائن لینا، ٹھیک ہے؟ پھر اللہ حافظ. اچھا.